भाई आज मंदिर में हमारे साथ क्या क्या हुआ ये जानने के लिए आपको पूरी वीडियो देखनी होगी। नमस्ते। आज सुबह जब मैं सो के उठा तो बाहर काफी तेज बारिश हो रही थी। बारिश देखकर मैं सोच में पड़ गया कि आज बाहर कैसे जाऊंगा। फिर मुझे याद आया, अरे छाता भी तो होता है। बस फिर क्या, मैं छाता लेकर छत पे चला गया और वहां से बारिश का मजा लेने लगा। फिर दोपहर होते होते बारिश बिल्कुल रुक गई और अचानक से तेज धूप निकल आई। और इसी परफेक्ट वेदर को देखते हुए हमने डिसाइड किया कि चलो आज कहीं घूमने चलते हैं। फिर हम निकल पड़े एक मंदिर की तरफ जो हमारे घर से लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर था। यह मंदिर काफी ऊपर स्थित था और देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा था। फिर हम मंदिर के अंदर गए, शांति से दर्शन किए और बाहर आ गए। उसके बाद हमने पूरा मंदिर घूमा। सच में मंदिर बहुत ही बड़ा था और बहुत ही खूबसूरत था। फिर वहाँ का माहौल एकदम शांति और नेचर का व्यू सब कुछ दिल को सुकून देने वाला था। फिर इस सुंदर से सफर का मजा लेते हुए हम वापस घर आ गए। और अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगा हो तो फॉलो कर लेना।